दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था। हवाई जहाज का आविष्कार एक भारतीय ने किया था, लेकिन इसका श्रेय भारतीय से छीन लिया गया। हवाई जहाज बनाने का श्रेय आरविल विलवर नाम के अमेरिकी राइटर बंधुओं को दिया जाता है। बताया जाता है कि उनके बनाई हवाई जहाज ने 17 दिसंबर 1903 को सफल उड़ान भरी। अगर इस वीडियो के माध्यम से थोड़ी सी भी जानकारी मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक मिलते हैं एक नई वीडियो में।